Hello, welcome to Lockdown e-Pathshala Ramgarh. I am Ruma Kumari, English teacher from KB High School Lari, going to teach class 9th English from Beehive. Listen to the sound of music. Come to part 2, lesson number 2, the Sehnai of Bismillah Khan. The topic is Sehnai of Bismillah Khan. It is written by Deborah Cowley. First we come to the introduction. Indian culture is reflected in variety of its music and dance. Indian music is chiefly classical music. इंडियन जो कल्चर है उसमें बहुत सारे म्यूजिक है और इसमें क्लासिकल म्यूजिक को ज़्यादा ही हम लोग मान्यता देते हैं. देयर आर वैरायटीज वेरियस घरानाज ऑफ म्यूजिक लाइक जयपुर घराना, आगरा घराना, लखनऊ घराना एंड बट we study in this chapter about Bismillah Khan, and he comes to Banaras Gharana of Sehnai players. Actually, Sehnai is a cousin of flute. Sehnai is associated chiefly with weddings and temples. That means Sehnai जो है वो हम लोगों का क्या है कि wedding और temples के लिए ही use होता है. That means शादी और मंदिरों में ही बजाया जाता है. Now come to the story. Sehnai is an old musical instrument. ये एक बहुत ही पुराना म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट है. It is usually played on auspicious occasion. One name linked with Sehnai is Bismillah, उस्ताद बिस्मिल्लाह खान. और सहनाई से अगर कोई नाम जुड़ा है तो वो है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान. He was born in दुमराव बिहार on March 21, 1960. इनका जो जन्म है जो है वो क्या है 1916 में है, 21st of March. और ये किस जगह पे हुए हैं? बिहार के दुमराव जगह पे इनका जन्म हुआ है. There is a little story in the origin of Sehnai. इस सहनाई के पीछे एक छोटी सी कहानी है कि किस तरह से इसकी उत्पत्ति हुई है. This instrument is used in musical time, but Aurangzeb stopped the playing of pungi because it has a sharp and unpleasant sound. औरंगजेब के जमाने में क्या हुआ कि वो इस पहले ये पुंगी के रूप में बजाया जाता था, तो पुंगी के रूप में बजाने की वजह से क्या है कि इसको बंद कर दिया. औरंगजेब ने इसे बंद कर दिया क्योंकि इससे जो आवाज निकलता था वो उन्हें पसंद नहीं था, बहुत तीखा आवाज उन्हें लगता था. So he took a hollow reed and made 7 holes on its body. इसलिए उन्होंने एक रीड लिया, यानी कि एक टाइप ऑफ प्लांट है, वो उसको लिया और फिर उसमें होल किया, 7 होल्स किए और फिर he played on it, closing and opening these holes. और फिर क्या है कि उसको फिर उन्होंने बजाया और उन जो होल्स उन्होंने बनाया था, कभी क्लोज किया कभी ओपन किया, उसको बजाने के क्रम में इट प्रोड्यूसेस अ सॉफ्ट स्वीट साउंड. और जो साउंड जो प्रोड्यूस हुआ, जो उससे उत्पन्न हुआ, वो बहुत ही प्यारा सॉफ्ट साउंड था. व्हेन ही प्लेड इन द कोर्ट एवरीवन वाज इम्प्रेस्ड. और जब उन्होंने उसको बजाया कोर्ट में तो सभी लोग इम्प्रेस हुए. The new wind instrument was given a new name, Sehnai. और जो नया इंस्ट्रूमेंट बनाया गया औरंगजेब के द्वारा, इसे नाम दिया गया Sehnai. Nowadays देखिए अभी क्या है कि Sehnai is played in temples and at weddings. अभी क्या है, हम लोग Sehnai को temples या weddings में ही बजाते हैं. And earlier it was a part of traditional music. लेकिन पहले क्या था, ये एक ट्रेडिशनल म्यूजिक था, मतलब कि इसको बजाना एक ट्रेडिशन था. बट उस्ताद बिस्मिल्लाह खान हैज ब्रॉट इट इनटू द क्लासिकल स्टेज. यो बिस्मिल्लाह जी ने इसे क्लासिकल स्टेज में ले आए इस म्यूजिक को एट द एज ऑफ 3. अब ये कहानी इनकी ये है कि जब वो 3 साल के थे, ही वॉज अट्रैक्टेड बाय द सहनाई परफॉर्मेंस ऑफ हिज अंकल. वो अपने अंकल के सहनाई परफॉर्मेंस से बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हुए थे. स्लोली he too started practicing it. और फिर धीरे धीरे क्या हुआ कि वो भी बजाना शुरू किए. At the age of 14, जब वो 14 years के हुए तो बिस्मिल्लाह went to his uncle to the Allahabad music conference. वो पहली बार ऐसा मौका मिला कि वो इस इंस्ट्रूमेंट को ले करके वो अलाहाबाद म्यूजिक कॉन्फ्रेंस में गए और वहाँ पे इसको बजाए. He got a big break in 1938 when the All India radio station opened in Lucknow. और जब लखनऊ में ऑल इंडिया रेडियो स्टेशन जब ओपन हुआ 1938 में, तो इनको सबसे ज़्यादा बड़ा मौका मिला. On August 15, 1947, जब हमारा देश आज़ाद हुआ, he became the first Indian
टू ग्रीट द नेशन विथ हिज सहनाई। वो एक पहले म्यूजिशियन थे जो अपने सहनाई से इस दिन का स्वागत किए, ग्रीट किए। ही ऑल्सो कंपोज्ड म्यूजिक फॉर फिल्म्स लाइक, उन्होंने सिर्फ यही नहीं किया, वो बहुत सारा यहाँ हमारे देश में काम किए, जैसे कि फिल्म में उन्होंने जैसे गुंज उठी सहनाई एंड स्नधी अपना, ये कन्नड़ फिल्म है, इस कन्नड़ फिल्म और एक हिंदी फिल्म दोनों ही में अपने म्यूजिक को कंपोज किए हैं, वो अपने उस सहनाई को उसमें डाले हैं। He got many national awards like the Padma Shri, the Padma Vibhushan and the Padma Vibhushan। ये इनको बहुत सारा नेशनल अवार्ड मिला, और जैसे कि पद्मश्री, पद्म भूषण और पद्म विभूषण। और इन 2001 में इनको क्या है कि ही वॉज अवॉर्डेड इंडियाज हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड, जो कि भारत रत्न के नाम से जाना जाता है, उनको भी नवाजा गया। तो इस स्टोरी में हम देखते हैं कि किस तरह से बिस्मिल्लाह खान हमारे देश के एक क्लासिकल म्यूजिक को वो कितने दूर तक पहुंचाया, और उससे वो भारत रत्न की भी उनको उपाधि मिली। तो आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड दिस स्टोरी, सो थैंक यू।